नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल एक ऑनलाइन पॉइंट में। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आपके किशनगंज डिस्ट्रिक्ट में जो कार्यपालक सहायक का टाइपिंग टेस्ट एग्जाम लिया गया था उसका रिजल्ट पब्लिश कर दिया गया। हाँ दोस्तों, चलिए आपको दिखाते हैं आपका रिजल्ट कैसा होगा। सबसे पहले यहाँ पर आएंगे तो आपको हम बता दें कि दिया गया है कि आपका 12/10/2018, 16/10/2018, 20/10/2018, 30/10/2018 यानी 30 अक्टूबर को जो आपका टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम लिया गया था और किस कैटेगरी में कितने कैंडिडेट का यहाँ पर रिजल्ट पब्लिश किया गया है ये भी बता दिया गया है। जैसे कि आप देख रहे हैं, एससी का 333 है, एसटी का 67 है, उसके बाद बीसी का 132 है और ईबीसी का 1000 है, जनरल का 573 है और टोटल यहाँ पर 3005 कैंडिडेट का रिजल्ट पब्लिश किया गया। उसके बाद थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको दावा आपत्ति का भी मौका दिया जा रहा है। हाँ दोस्तों, जैसे कि आपको लग रहा है आपका मार्क्स कम है तो आप दावा आपत्ति कर सकते हैं और दावा आपत्ति का लास्ट डेट 15/11/2018 यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। और आपको दावा आपत्ति कहाँ करना है, जिला स्थापना शाखा किशनगंज में जाके आप दावा आपत्ति दर्ज कर सकते हैं, ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। फिर थोड़ा नीचे आएंगे आपको तो यहाँ पर देख पा रहे हैं आपका रिजल्ट पब्लिश कर दिया गया है। देख पा रहे हैं 163 पेज का आपका टोटल रिजल्ट है। तो आप इस तरह से आप अपना रिजल्ट चेक कर लीजिएगा। इस पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, अपना रिजल्ट डाउनलोड कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से भी इस पीडीएफ को आप डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बता देंगे कि आपको दावा आपत्ति कैसे करना है। अगर आप दावा आपत्ति नहीं कर पा रहे हैं या नहीं जानते हैं तो आप हमें कमेंट कीजिए, तब हम आपको नेक्स्ट वीडियो अपलोड कर देंगे। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में।